ये वाली गाइस, ये देखो गाइस, मेरा हाथ तक नहीं पहुंच रहा गाइस। तो गाइस ये खुलती है इतनी बड़ी। तो गाइस आप देख सकते हो कितने सारी चीजें हम पे, खुले रंग है, पैकेट वाले रंग है, डेंजरस गुब्बारे हैं, पिचकारी है, छोटी बड़ी उससे बड़ी स्प्रे, और ये पैकेट रंग वाले। तो गाइस अब फटाफट से पैकेट नहीं, हैम्पर गाइस, हैम्पर। ये लाल रंग का है हमारे पास, ये पिंक है, ये ग्रीन है, ये येलो है, और उसके बाद आता है हमारे ये पैकेट वाले रंग। ये गाइस ये देख सकते हो, ये पैकेट वाले रंग, इसमें भी हम पे 5 वैरायटी है। एक ये रेड रंग है, गुलाबी है, ग्रीन है, येलो है, और फिर से ये गुलाबी है। गुलाबी के 2 सेट है हम पे। ये सबसे छोटा पैकेट, इसके अंदर है काफी सारे पैकेट है गाइस। इसके अंदर ये सबसे बड़ा वाला पैकेट गुब्बारों का, इसके अंदर तो कम से कम 100 प्लस गुब्बारे होंगे ही होंगे। तो गाइस ये हम पे 3-4 तरह की है। ये हो गया ये सबसे बड़ी, इसके बाद ये मीडियम, और उसके बाद ये नहीं उसके बाद एक और है, एक ये है, फिर आती है। तो गाइस ये चारों मैंने लाइन में लगा दिए। सबसे बड़ा वाला स्प्रे, इसके अंदर भी कलर है, एक ये हो गया पिंक, एक ये रेड, और एक ये ग्रीन। तो गाइस ये भी 3 कलर है।